حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على رحلها رب الشهن صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, تیسری بات جو ہے مولا فرما رہے ہیں کہ دنیا سے بیزاری خود ایک دولت ہے, ثروت ہے, سرمایہ ہے. انسان کے اندر زہد پیدا ہو جائے. زہد کسے کہتے ہیں بھائی؟ ایک بہت بڑی گفتگو ہے اس کے بارے میں, انشاءاللہ آگے کیا جائے گا. گفتگو بہت آئے گی انشاءاللہ, آگے کے کال میں ہم بتاتے ہیں, تو تشریح کریں گے. فی الحال جائے مختصر صحیح, زہد کہتے ہیں دنیا سے بیزاری. ایک ثروت ہے, ایک سرمایہ ہے, ایک دولت ہے. انسان کے اندر اگر جو ہے دنیا سے بیزاری پیدا ہو جائے, لیکن دنیا وہ دنیا جو آخرت سے دور کر دے, اس سے بیزاری اختیار کرنا ہے. ورنہ دنیا جو ہے انشاءاللہ ہم آگے آپ کو بتائیں گے کہ دنیا بہترین جگہ ہے آخرت کو بنانے کے لیے. اگر دنیا نہیں تو آخرت نہیں, دنیا کے بغیر آخرت نہیں بن سکتی. بجائے سے بات ہے, اسلام جو ہے کہتا ہے کہ کھاؤ پیو اسراف نہ کرو. اب کوئی کہے کہ بھئی ہم تو نہیں کھائیں گے, دنیا داری ہے, ہم بندے خدا. کھانے کے لیے اسلام نے منع نہیں کیا ہے, کھاؤ لیکن اسراف نہ کرو. اب خود بھی کھاؤ دوسروں کو بھی کھلاؤ, خود بھی پیو دوسروں کو پلاؤ, خود بھی کماؤ دوسروں کو کھلاؤ. یہ سب جو ہے طریقہ ہے جو دنیا میں انسان استعمال کرتا ہے. مولا کہہ رہا کہ زندگی آپ دیکھیے کیا ہے, باغات میں کام کرتے تھے, پیسہ کماتے تھے, دوسروں خیال کرتے تھے. تو ہمیں بھی زندگی گزارنا ہے. تو دنیا سے بیزاری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان دنیا کو چھوڑ کر صرف آخرت کے لیے کام نہیں. بندہ خدا, دنیا آخرت کو میں نے بیلنس رکھنا ہے, دنیا آخرت کو دونوں ساتھ میں لے کے چلنا ہے. بڑا دشوار عمل ہے بھائی. بیلوں نے دانا جو ایک مرتبہ گزر رہے تھے, دیکھا کچھ لوگ کھڑے ہوئے ہیں, وہاں پہ لٹھا بہت بڑا پڑا ہوتا ہے, موٹا سا لٹھا, بلی نہیں کہتے, لٹھا پڑا ہوتا بہت بھاری. اب سب لوگ دیکھ رہے, بہلول آ گئے. بہلول نے کیا کہ ایک سرے کو اٹھایا اوپر کر دیا, پھر گرا دیا, دوسری طرح کو پکڑا سرے کو, پھر اٹھا دیا, پھر پھینک دیا. اس کا بیچ سے اٹھانا چاہا, اٹھ ہی نہیں رہی ہے وہ بلی, اٹھ نہیں رہی ہے بھائی, لٹھا نہیں اٹھ رہا ہے. اب لوگ جمع ہو گئے, بہلول تم نے کیا کیا؟ اب ظاہر سے بات کوئی پیغام تو تھا نا. لوگوں نے جب کہا تو بہلول نے کہا کہ دیکھو میں نے ایک سرے کو اٹھایا اٹھ گیا, دوسرے سرے اٹھائے اٹھ گیا. ایک دنیا ایک سرا ہے, ایک آخرت سرا ہے. صرف دنیا داری کے لیے کام کرو گے, دنیا کے لیے کرو گے, آخرت کو بھول جاؤ گے تو دنیا میں سکون سے رہو گے. آخرت کے لیے کرو گے, دنیا کو چھوڑ دو گے, تب بھی تم آرام سے کر پاؤ جیسے ہم نے آرام سے اٹھا لیا. لیکن بیچ سے میں نے اٹھانا چاہا, یعنی بیلنس بنایا میں نے, تو اگر دنیا اور آخرت میں بیلنس بنا کے چلو گے تو بڑا سخت مرحلہ ہے, مشکل مرحلہ ہے, دقت ہوگی تمہیں. تو یزیدو ہمیں یہی کہتے کہ اہل بیت سکھایا ہے کہ تم دنیا اور آخرت میں بیلنس بنا کے چلو, ہر وہ کام کرو دنیا میں جس کا نتیجہ آخرت میں نظر آ سکے, اللہ کے لیے قدم آگے بڑھاؤ. انشاءاللہ تفصیلی گفتگو آگے آئے گی. چوتھی بات مولا فرما رہے ہیں, یعنی یہ پرہیزگاری جو ہے, چوتھی بات بتا رہے ہیں مولا کہ اور پرہیزگاری جو ہے دنیا کی ذلت و آخرت کے عذاب سے بچانے کی بہترین سپر و ڈھال ہے. یعنی اگر پرہیزگار انسان بن جائے, ورا الورا ام محارم اللہ, اللہ نے جو حرام قرار دیا ہے اس سے چشپوشی کرنا, اس سے ورا, اس سے بچنا, پرہیز کرنا, یہ بہترین عمل ہے. اگر آپ خطبہ شعبانیہ اٹھا کر دیکھیے تو مولا کائنات نے جو ہے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ ماہ رمضان میں, اس مہینے مطلب پوچھا کہ ماہ رمضان میں بہترین عمل کیا ہے اللہ کے نزدیک, کا الورع ام محارم اللہ, اللہ نے جو حرام قرار دیا ہے اس سے بچنا, اس سے پرہیز کرنا,
ये बेहतरीन अमल है। तो याद रखिएगा, इंसान अगर परहेजगार बन जाएगा तो दुनिया की जिल्लत और आखिरत के अजाब से बचने का बेहतरीन ढाल है। ढाल मैंने सिपर है, ढाल है, बच सकता है इंसान, अजाब से बचेगा। जैसे जैसे इंसान जो है परहेजगार बनता चला जाएगा, वैसे वैसे अपने लिए एक ढाल बनता चला जाएगा, ढाल बन जाएगा। मुत्तकी परहेजगार बेहतरीन जो है उसके लिए तकवा, परहेजगारी, वरा, ये सब जो है ढाल है, सिपर है। इंसान को अजाब से बचने का जरिया परहेजगारी है। इसीलिए आप देखिए, यानी इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी, वरा अम्हारे में ला, यानी अल्लाह ने जो हराम करा दिया उससे बचना है। पांचवी बात बता रहे हैं मौला कनत इसी कौल में, कहते हैं कि रजा इलाही से बेहतरीन कोई साथी और मुसाहिब नहीं है। यानी अल्लाह की रजा पर राजी हो जाना, मर्जी खुदा के ऊपर जो है अपने को ढाल देना, ये बेहतरीन साथी है। तो मौला ही फरमा रहे हैं कि रजा इलाही से बेहतर कोई साथी नहीं है जो हमेशा साथ रहने वाला है। यानी याद रखिएगा, जब इंसान जो है रजा इलाही पर राजी हो जाएगा, रदम बे कजा ही व तस्लीम अल्लामरे, मौला इमाम हुसैन सलाम ने करबला में क्या कहा था, रदम बे कजा ही, अल्लाह के फैसले पर मैं राजी हूं। इसीलिए आप देखिए मौला कनात का नाम क्या पड़ा, मुर्तदा, अल्लाह की रजा पर राजी होना, इमाम रजा अलैहि सलाम, रजा इलाही पर राजी होना। तो याद रखिएगा, क्योंकि अल्लाह की रजा पर हर वक्त राजी रहेगा, जब भी जो है कोई मसला पेश आया एकदम से इंसान राजी हो गया कि अल्लाह का फैसला यही है, अल्लाह की रजा इसी में है, तो इंसान जो है हमेशा जो है खुश रहेगा, उसका साथी बेहतरीन साथी बन जाएगा। तो अजीजों, इस कौल में जो है पांच चीजों का मुतवज्जे किया गया है। एक तो आजजी आफत है, सब्र जो है शजात है, और जोहद जो है सरबत और सरमाया है, और वरा जो है परहेजगारी जो है वो सिपर है, और बेहतरीन जो है साथी जो है वो रज़ाए इलाही पर राजी रहना है। वाखर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। देखिये, अभी तक गुफ्तगू आपके सामने चार अकवाल आपके सामने बयान किया चुके हैं। पांचवा कौल मौला के ये है कि अल इल्म वरासतुन करीमा वल आदाब हुलनुम मुजद्ददा वल फिक्र मिरातुन सौफिया। मौला ने जो है इस कौल में, पांचवें कौल में, तीन बातों का मुतवज्जे किया है। एक यह है कि इल्म जो है बेहतरीन वरासत है। याद रखिएगा, इंसान जो है वरासत में जो है प्रॉपर्टी, माल और दौलत, इन सब के पीछे पड़ा रहता है, लेकिन इल्म जो है बेहतरीन वरासत है। अगर मां बाप जो है इल्म रखते हैं, आलिम हैं, तो बच्चा भी जो है इल्म हासिल करता है। तो इसलिए हमारी जिम्मेदारी यह है कि हम जो है यानी इल्म की तरफ जो है कदम आगे बढ़ाएं, तालीमात की तरफ आगे बढ़ाएं, क्योंकि इल्म जो है ऐसा नूर है जो इंसान के अंदर साथे होता है, इंसान को नूरानी बना देता है। और इल्म और मार्फत जो है इंसान की जिंदगी में अगर आ जाए तो नतीजे में खौफ खुदा पैदा होता है। इल्म मार्फत, जिस तरह मौला इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मन अरफल्लाह खाफल्लाह वमन खाफल्लाह सख्त नफ्सुन दुनिया। मौला फरमा रहे हैं कि मन अरफल्लाह, जो वो अल्लाह की मार्फत हासिल करेगा उसके अंदर खौफ खुदा पैदा हो जाएगा। जितना इल्म बढ़ता चला जाएगा, जितना मार्फत में इजाफा होता चला जाएगा, उतना ही इंसान के अंदर खौफ खुदा पैदा होगा। जब खौफ खुदा पैदा हो जाएगा तो नतीजे में अपने नफ्स को दुनियावी उमूर से हटाने की कोशिश करेगा,
अल्लाह के लिए काम करेगा, आखिरत के लिए काम करेगा। तो वही है कि इल्म बेहतरीन वरासत है। और फिर मौला फरमाते हैं वल आदाब हुलल मुजद्ददा, और आदाब जो है नए नए लिबास हैं। जाहिर सी बात है जैसे जैसे हालात बनते हैं अपने अंदर अदब पैदा करना चाहिए, अच्छी तालीम और तरबियत का मुतवज्जे होना चाहिए। प्यार मोहब्बत से जिंदगी इंसान समाज में गुजारेगा तो जैसे इंसान लिबास पहनता है नया नया लिबास। अब जाहिर सी बात है कि पहुंचा शादी में तो अच्छा लिबास बनाया उसने, कहीं फंक्शन में पहुंचा तो एक लिबास उसने बना लिया। तो जैसा यानी समाज में यानी फंक्शन होता है वैसे इंसान लिबास पहनता है। मजलिस का माहौल हुआ, गम का माहौल हुआ, काला लिबास पहन के चला गया। अगर खुशी का माहौल हुआ तो इंसान जो है लाल पीले लिबास पहन के जाता है, शादी में अलग लिबास पहन के जाता है। तो नतीजे में जो है आप याद रखिए कि जिस तरह इंसान लिबास में तब्दीली पैदा करता है वैसे इंसान आदाब में जो है अदब में भी जो है तब्दीली पैदा करता है। जाहिर सी बात है शादी में जाएगा तो उसी तरीके से पेश आएगा, गमी में जाएगा तो उसी तरीके से जो है जिस यानी पेश आएगा। ये थोड़ी ना मतलब है कि शादी में गया तो वहां जाके गले मिल के जो है हंसने लगा, नहीं, वहां अगर मिलेगा भी तो गम का इजहार करेगा। शादी में जाएगा तो वहां जाकर रोएगा बैठ के, नहीं भाई, जैसा फंक्शन होता है जैसे लिबास इंसान तब्दील करता है वैसे इंसान अदब में जो तब्दीली पैदा करता है। बड़ों से मिलेगा तो तरीका मिलने का अलग है, छोटों से मिलेगा तो तरीका अलग है, बुजुर्गों से पास बैठेगा तरीका अलग है। इंसान जो है अपने आदाब को उसी तरीके से पेश करे जैसे लिबास तब्दील करता रहता है वैसे अदब में जो है तब्दीली पैदा करे। ये थोड़ी ना मतलब है कि जिस तरह से इंसान अपने शागिर्द से अपने बच्चे से बात करता है वैसे अपने बाप से और अपने उस्ताद से बात करेगा, नहीं, हर एक का तरीका होता है समाज में रहने के लिए। फिर मौला फरमाते हैं कि फिक्र बेहतरीन शफाफ आईना है। इंसान अगर सोच विचार को जो है सही ले आए तो जैसे आईना जो है वो इंसान की हकीकत को बयान करता है वैसे फिक्र जो है इंसान की हकीकत बयान करेगी। जाहिर सी बात है आईने के सामने आप खड़े होते हैं तो क्या होता है, आईना जो है आपके चेहरे की अच्छाइयों और बुराइयों दोनों को बयान करेगा। तो इसी तरह फिक्र जो सोच विचार जो इंसान जब पैदा करेगा तो हकीकतें उसके सामने उजागर हो जाएंगी। तो फिक्र और सोच, इसीलिए कहा गया कि एक लम्हे का सोचना बेहतरीन इबादत है, एक बेहतरीन इबादत है सोच विचार। अल्लाह की मखलूकात में अल्लाह के बारे में सोचना कि अल्लाह खालिक है, खलाक आलम है, राजिक है, रिस्क देने वाला वही है, वही पैदा करने वाला है, जब पैदा किया है तो राजिक वही है, मौत और हयात का मालिक वही है, सोचे बैठ के तब जो है जिंदगी गुजारेगा, तब इंसान समाज में अच्छी तरह जिंदगी बसर कर पाएगा। तो बेहतरीन आईना है साफ शफाफ। फिर मौला फरमा रहे हैं कि ये तीन बातें जो बताई गई, इल्म जो है वरासत करीमा यानी बेहतरीन जो है वरासत है, इंसान इल्म से बेहतर कोई तरका इंसान के लिए इल्म से बेहतर कोई तरका नहीं, तरका मतलब छोड़ कर जाता है, मीरास जिसे कहते हैं। आदाब जमाने के हालात के मुताबिक जो है बदलता रहता है जैसे हालात पैदा होते हैं, मैंने आपकी मिसाल दी आपके सामने। फिक्र बेहतरीन वसीला है मालूमात हासिल करने के लिए, आईने की तरह बिल्कुल साफ शफाफ होना चाहिए। फिक्र जो है इंसान के लिए साफ शफाफ आईना है। तो अजीजों इस कॉल में अगर आप गौर करें तो अहमियत किसको दी गई है, इल्म की। इल्म बेहतरीन वरासत है। अदब तादीब, अदब जो है अदब सीखना, भाई ये अदब आता है कि इंसान जो है अदब सीखे। तो कहते नहीं है कि देखो कितना अच्छा बच्चा है, कितना तमीजदार बच्चा है, इसके माँ बाप ने अच्छा सिखाया है। अदब सिखाना, तरीका बात करने का तरीका, बोल चाल का तरीका। जाहिर से बात है जब इल्म हासिल कर लेगा तो अदब भी है। भाई जाहिर से बात है एक बच्चा पढ़ा लिखा होगा, इल्म हासिल किया होगा तो एक सब्जी वाले से भी जो है प्यार मोहब्बत से बातें करेगा। लेकिन एक जो है
जाहिल होगा ना तो वो जो है उल्टी सीधी बातें करेगा, उसका तरीका बात करने का नहीं होगा। फिक्र और सोच जो है उसमें जो है, जब इंसान सही सोच और सही विचार सही फिक्र में जिंदगी बसर करेगा तो उसकी अच्छी जिंदगी बसर हो जाएगी। अजीजों, मौला के इस कौल को अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करें। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।